हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। टुडे इज शिमला ब्लॉग नंबर 2। हम सुबह उठ के जाकू टेम्पल के तरफ चले और वहाँ पे हनुमान जी की बहुत ही बड़ी मूर्ति थी और बहुत ही सारे शरारती बंदर। फिर हम मशोबरा चल गए, वहाँ पे बहुत सारे सुंदर फूल थे। फिर मैं चला जेट स्की करने, वहाँ पे मज़ा आया बहुत ही सारा। और पता है इतना वो पानी मेरे मुंह पे आया। फिर हम चले मॉल रोड पे डिनर की तलाशी में। फिर हम गए शिमला ब्रूइंग कंपनी, वहाँ पे म्यूजिक के साथ डांस किया। बाय बाय।